हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम नेक्स्ट वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हैं और इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने बहुत ही इम्पोर्टेंट जो बच्चों में एक सिम्टम पाया जाता है वो है कफ एंड डिफ़िकल्टी इन द ब्रीथिंग। इसकी असेसमेंट, क्लासिफिकेशन और आइडेंटिफाई द ट्रीटमेंट यानी कि ट्रीटमेंट करनी है। कौन से बच्चों की? जो 2 महीने से लेकर 5 साल की उम्र के जो बच्चे हैं उनकी हमने ये असेसमेंट करनी है। इससे पहले हम लोगों ने जनरल डेंजर साइन के बारे में जो असेसमेंट थी उसकी वीडियो अपलोड कर दी थी। जैसे ही बच्चा आपके पास किसी भी हेल्थ सेंटर में आता है और हेल्थ वर्कर, चाहे वो डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ, नर्सिंग स्टाफ या एलएचवी हो, और वो ये क्वेश्चन ये देख लेते हैं कि उस बच्चे के अंदर कोई भी जनरल डेंजर साइन नहीं है, तो तब आपने अपने नेक्स्ट लेवल के ऊपर जो सिम्टम है यानी कि कफ एंड डिफ़िकल्टी ब्रीथिंग, इसको चेकआउट करना है, इसकी असेसमेंट करनी है, फिर क्लासिफिकेशन करनी है और आइडेंटिफिकेशन ऑफ द ट्रीटमेंट कर लेनी है। लेकिन अगर उसमें कोई भी जनरल डेंजर साइन होगी तो आपने असेसमेंट की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि बच्चे को फ़ौरन आपने जो है ना वो रेफ़र कर लेना है अपने से बेहतर सेंटर के ऊपर, यानी कि बीएचयू से आरएचसी, आरएचसी से डीएचक्यू, डीएचक्यू से टर्शियरी हॉस्पिटल। लेकिन अगर जनरल डेंजर साइन नहीं है तो आपने फिर एक क्वेश्चन करना है बच्चे के रिलेटिव से, और वो ये क्वेश्चन करना है। मैं आपको यहाँ से स्टार्ट कर लेता हूँ, हम असेसमेंट स्टार्ट कर लेते हैं। और वो क्वेश्चन आप लोगों ने ये करना है कि आस्क अबाउट द मेन सिम्टम, यानी कि मेन सिम्टम के बारे में आपने पहला क्वेश्चन करना है। डज द चाइल्ड हैव कफ और डिफिकल्टी इन द ब्रीथिंग, यानी बच्चे को खांसी या सांस लेने में कोई तकलीफ है। अगर अटेंडेंट ये कह दे कि नहीं है तो आपने फॉर्म के ऊपर क्रॉस का निशान लगा देना है। और इस असेसमेंट करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप नेक्स्ट असेसमेंट के पीछे जो इसके नेक्स्ट असेसमेंट होगा, फीवर का असेसमेंट होगा, उसमें लिखा होगा डज द चाइल्ड हैव फीवर। अगर फीवर भी वो कह दे नहीं है तो फीवर की भी ज़रूरत नहीं है। आपने ये कहा कि डज द चाइल्ड हैव डायरिया, और वो ये कहते हैं हाँ इसको डायरिया है, तो आपने उस डायरिया की असेसमेंट करनी है। लेकिन कोई भी सिम्टम के बारे में अगर अटेंडेंट ये कह दे कि नहीं है तो उसकी असेसमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर वो ये कह दे है तो फिर आपने क्रॉस नहीं लगाना, बल्कि आपने क्या करना है, आपने यस लगा देना है और ये इस असेसमेंट को करना है। यानी कि डज द चाइल्ड हैव कफ और डिफिकल्टी ब्रीथिंग, आपको कहे कि हाँ इसको खांसी है या सांस लेने में तकलीफ है, तो आपने यस कर देना है और फिर उसके बाद आपने असेसमेंट शुरू कर देनी है। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है, इफ यस देन आस्क एंड लुक। आस्क यानी कि आपने क्या पूछना है, फॉर हाउ लॉन्ग, यानी कितने दिनों से, कितने टाइम से है। अगर आपको ये कहते हैं 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, तो आपने यहाँ मार्क कर लेना है। समझ लें आपको उन्होंने ये कहा कि ये 1 दिन से है, तो आपने यहाँ 1 दिन लिख लेना है। उसके बाद आपने 4 चीज़ें देखनी है और सुननी है। देखनी क्या चीज़ है, काउंट करना है ब्रीथ इन द 1 मिनट, यानी कि बच्चे की जो ब्रीथ है उसको आपने 1 मिनट के अंदर आपने काउंट करना है कि कितनी ब्रीथिंग ले रहा है वो। उसके बाद एंड लुक फॉर द चेस्ट इन ड्राइविंग, आपने फिर देखना है, किस चीज़ को देखना है, चेस्ट इन ड्राइविंग को, यानी कि उसकी पसलियाँ चल तो नहीं रही। ये एक मेडिकल टर्म है और इसको जो मेडिकल के जो प्रोफेशनलिस्ट हैं उनको पता होता है चेस्ट इन ड्राइविंग किस तरह होती है। तो वो आपने चेक करना है कि इसकी पसलियाँ चल तो नहीं रही। अगर चल रही हैं तो आपने यस कर देना है। इसके बाद आपने लुक एंड लिसन, आपने देखना भी है और सुनना भी है। किस चीज़ को? स्ट्राइडर को। कराहट जैसी आवाज़ें आ रही होती हैं बच्चे से और आपने उस आवाज़ों को नोट डाउन कर लेना है। अगर है तो यस लिख लेना है, अगर नहीं है तो आपने क्रॉस कर देना है। इसके अलावा आपने फिर लुक एंड लिसन फॉर द व्हीजिंग, सांस जब बच्चा लेता है और इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन करता है तो उस टाइम एक आवाज़ें आती हैं और उन आवाज़ों को व्हीज साउंड कहते हैं, वो भी आपने नोट डाउन कर लेना है। अगर वो आवाज़ मौजूद है तो यस कर देना है, अगर नहीं है तो आपने क्रॉस कर लेना है। इन सब चीज़ों को करने के लिए बच्चे की हालत कैसी होनी चाहिए, वो काम पोजीशन होना चाहिए। चाइल्ड मस्ट बी काम, यानी कि वो खामोश हो, रिलैक्स हो, ताकि आप इन सब चीज़ों को सही तरीके से काउंट कर लें। और काउंट करने का जो तरीका है वो भी बहुत इजी है, वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। आपने बच्चे की जो काउंट है वो चेक करना है, तो इसके लिए भी उन्होंने 2 जो है ना वो यहाँ पर क्राइटेरिया बना दिया है। वो क्या है? सबसे पहले तो ये है,
इफ द चाइल्ड इज फास्ट ब्रीथिंग, अगर बच्चे की फास्ट ब्रीथिंग चाइल्ड है तो आपको उसको कैसे जानना है, आपको उसको इस तरीके से जानना है कि उन्होंने 2 क्राइटेरिया बनाए हुए हैं, एक ये और दूसरे नंबर पर ये 2 महीने से 2 मंथ अप टू 12 मंथ, यानी कि 2 महीने से लेकर 12 महीने तक का जो बच्चा है उसकी ब्रीथ 1 मिनट के अंदर, समझिए 1 मिनट के अंदर अगर 50 है या 50 से ज़्यादा है, 50 है या 50 से ज़्यादा है तो वो फास्ट ब्रीथिंग कहलाएगी। 49 है तो ये फास्ट ब्रीथिंग में नहीं आएगी। लेकिन अगर 50 है या 50 से ज़्यादा है, 51, 52, 53 है तो ये फास्ट ब्रीथिंग के अंदर आ जाएगी। कौन सा बच्चा होगा वो? 2 महीने से 12 महीने तक, यानी कि 1 साल तक की उम्र का जो बच्चा है उसकी ब्रीथ अगर 50 या 50 से ज़्यादा है तो वो फास्ट ब्रीथिंग के अंदर कहलाई जाएगी। दूसरे नंबर पर बच्चा 12 महीने से अप टू 5 ईयर्स, यानी कि 1 साल की उम्र से लेकर 5 साल की उम्र तक का बच्चा हो और उसकी ब्रीथ 40 हो या ज़्यादा हो, यानी 40 हो या 40 से ज़्यादा हो, 39 होगी तो वो फास्ट ब्रीथिंग के अंदर नहीं आएगी, बल्कि वो नॉर्मल ब्रीथ कहलाएगी। लेकिन अगर 40 हो या 40 से ज़्यादा हो, कौन से बच्चे की? 12 मंथ अप टू 5 ईयर्स, 12 महीने से लेकर 5 साल की उम्र के बच्चे की ब्रीथ अगर 1 मिनट के अंदर 40 हो या 40 से ज़्यादा हो तो वो फास्ट ब्रीथिंग के अंदर कहलाई जाएगी। ये काउंट करना बहुत ही लाजमी है। यहाँ पर आपको एक सजेशन दी गई भी है, इफ द वीजिंग इन द ईथर द फास्ट ब्रीथिंग और द चेस्ट इन ड्राइविंग, यानी कि अगर वीजिंग भी हो या ब्रीथिंग के अंदर फास्ट ब्रीथिंग हो या चेस्ट इन ड्राइविंग हो तो आप क्या कर सकते हैं, ट्रायल बेसिस के ऊपर रैपिड एक्टिंग इनहेलर ब्रोंकोडायलेटर अप टू 3 मिनट्स के लिए आप दे सकते हैं, 15 to 20 मिनट अपार्ट, यानी कि 20 से 15 मिनट के वक्फे से आप इसको जो है ना वो ब्रोंकोडायलेटर इनहेलेशन दे सकते हैं। अगर उसके बाद फिर आपने चेस्ट इन ड्राइविंग अगेन उसको चेक कर लेनी है और क्लासीफाई कर लेना है। लेकिन अगर उसकी ब्रीथ वापस से वही 50 से ज़्यादा या 50 रहे या 40 से ज़्यादा या 40 रहे तो वो फास्ट ब्रीथिंग कहलाएगी। इस को करने की ज़रूरत इस वजह से पड़ी कि हम लोगों ने यहाँ पर दूसरे नंबर पर क्लासिफिकेशन करनी है कि हमने इसको किस उसके अंदर रखना है, ट्रीटमेंट डिजीज़ के अंदर। अगर एनी जनरल डेंजर साइन, जैसे पहले हम लोगों ने जनरल डेंजर साइन के बारे में पढ़ा है, अगर वो होगी तो आपने उसको वेरी सीवियर डिजीज़ के अंदर मार्क कर लेना है, सही। लेकिन अगर स्ट्राइडर होगा, यानी कि अगर बच्चे के अंदर स्ट्राइडर मौजूद होगा, वो बच्चा खामोश है और उसमें कर्राहट जैसी आवाज़ें आपको सुनाई दे रही हैं तो वो स्ट्राइडर के आपने मेंशन कर लेना है। और जैसे आप इसको मेंशन करेंगे तो ये भी वेरी सीवियर डिजीज़ के अंदर आ जाएगी और इसको फिर जो है ना ट्रीटमेंट करने के लिए इसकी ट्रीटमेंट भी हम आपको यहाँ पर बता देते हैं। आपने क्या करना है, जैसे ही हम लोगों ने जो है ना वो जनरल डेंजर साइन की जो बच्चे की ट्रीटमेंट किया था, इस तरीके से इसको भी करना है। क्या करना है, गिव द फर्स्ट डोज ऑफ द अप्रोप्रिएट एंटीबायोटिक की फर्स्ट डोज दे देनी है। इसके अलावा ट्रीट द वीजिंग इफ प्रेजेंट, अगर वीजिंग है तो आपने रैपिड एक्टिंग जो ब्रोंकोडायलेटर है वो दे देनी है। ट्रीट द चाइल्ड टू प्रिवेंट द लो ब्लड शुगर, लो ब्लड शुगर से बचाने के लिए बच्चे को ट्रीट कर लेना है और रैपिडली रेफर कर लेना है नेक्स्ट लेवल के ऊपर, BHQ से RSC, RSC से DHQ, DHQ से टर्शियरी किया। लेकिन अगर उसमें कोई भी डेंजर साइन मौजूद ना हो और स्ट्राइडर मौजूद ना हो, लेकिन फास्ट ब्रीथिंग हो बच्चे के अंदर या चेस्ट इन ड्राइविंग हो, पसलियाँ उसकी चल रही हों, इन दोनों में से कोई एक भी, यानी कि इन दोनों में से कोई एक भी चीज़ अगर चल रही है, या तो फास्ट ब्रीथिंग हो या चेस्ट इन ड्राइविंग हो, तो आपने नमूनिया के अंदर उसको मार्क कर लेना है और नमूनिया के जो पेशेंट है उसको इस तरीके से ट्रीट करना है। गिव द अप्रोप्रिएट ओरल एंटीबायोटिक फॉर द 5 डेज, आपने 5 दिन के लिए एंटीबायोटिक दे देनी है। इफ द wheezing even if it disappear after the rapid acting bronchodilator, यानी कि अगर ये disappear भी हो जाए rapid acting bronchodilator से, तो फिर आपने give the oral bronchodilator for the 5 days, 5 दिन के लिए आपने oral bronchodilator लाजमी देना है। soothe throat and relieve द कफ विद द सेफ रेमेडी, यानी कि आपने गर्म चीज़ें जो बच्चे की होंगी या होम रेमेडीज़ हैं, जैसे कि आप ये समझ लें गर्म पानी आपने देसी के अंदर आपने गर्म किया और फिर आपने बच्चे को अपने
साथ बिठाया और मजबूत तरीके से, ऐसे तरीके से कि वो बच्चा जो है ना उस पानी के अंदर या हाथ पैर ना मार सके या गिर ना जाए। अब इसकी वालिदा या उसका अटेंडेंट उसको पकड़े और वो गर्म इनहेलर जो पानी है वो उसकी भाप वो ले सके 2-3-4 मिनट के लिए, तो वो इसके लिए बहुत लाजमी है। या गर्म चाय वगैरह, कावा वगैरह आप उसको पिला सकते हैं, ताकि ये होम रेमेडीज़ हैं, ये जो बुज़ुर्ग हज़रात हैं उनको पता होता है किस तरीके से की जा सकती हैं, तो ये आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में लिखा है इफ़ द कफ फॉर द मोर देन 3 वीक आर इफ़ हैविंग द रिकरेंट वीजिंग, यानी कि अगर 3 हफ्तों से उसको खांसी है या बार बार उसको उसकी जो वीजिंग साउंड है, सांस लेने के अंदर जो वीजिंग साउंड मौजूद है, तो रेफर फॉर द असेसमेंट द टीबी के लिए असेसमेंट और अस्थमा के असेसमेंट के लिए उसको आपने इस डिपार्टमेंट के अंदर भेज देना है। किस डिपार्टमेंट में? टीबी और अस्थमा के असेसमेंट के जो डिपार्टमेंट होता है उसमें आपने बच्चे को भेज देना है, क्योंकि उसमें तो या तो वीजिंग बार बार आ रही है या 3 हफ्तों से उसको खांसी है। एडवाइज द मदर व्हेन टू रिटर्न इमीडिएटली, आपने उसकी वालिदा को बोलना है कि आपने कब बच्चे को लेकर वापस हॉस्पिटल आना है, यानी कि अगर उसकी तकलीफ में इजाफा हो, उसकी खांसी न रुके, चेस्ट एंड ड्राइविंग में इजाफा हो, उसको समझ में नहीं आएगी, लेकिन आपने ये बता देना है कि अगर इसकी बच्चे की तकलीफ में इजाफा हो तो आपने इसको वापस जल्द से जल्द जो है ना हमारे पास लेकर आना है। अगर ये इजाफा ना हो, बच्चे की सेहत में बेहतरी आ रही हो, वो ठीक होने की तरफ जा रहा हो, तो आपने फिर भी तीसरे दिन फॉलो अप, तीसरे दिन जो है ना आपने लाजमी आना, ताकि हम बच्चे को चेकआउट कर सकें कि उसको कोई बीमारी में इजाफा तो नहीं हो रहा। ये तो था नमूनिया का जो पेशेंट है, यानी कि अगर आपने मार किया तो उसकी किस तरीके से हमने ट्रीटमेंट करनी है। अब ये जो येलो कलर है ये मॉडरेट, यानी कि जो पिंक कलर है ये वेरी सीवियर डिजीज़ के अंदर इसे रेफ़र करना है आपने हॉस्पिटल के अंदर अपने से बेहतर। दूसरे नंबर पर आपने इसको ओरल एंटीबायोटिक से घर में भेज सकते हैं, इस काबिल है कि आप इसको एंटीबायोटिक देकर घर में भेजें और फॉलोअप के लिए आप तीसरे दिन फॉलोअप का कहें उसको। चौथे नंबर के ऊपर इन्होंने तीसरे नंबर के ऊपर इन्होंने मार्क किया हुआ है नॉन नमूनिया कफ और कोल्ड, यानी कि उसको नमूनिया भी नहीं है, कफ भी नहीं है और उसको कोई जो है ना वो बुखार वगैरह भी नहीं है। इसमें इन्होंने क्या किया हुआ है क्लासिफिकेशन के लिए, नो साइन ऑफ द नमूनिया और द सीवियर डिजीज़, यानी कि कोई भी वेरी सीवियर डिजीज़ की कोई भी निशानी उसके अंदर नहीं है, ये भी नहीं हो, और नमूनिया के अंदर फास्ट ब्रीथिंग और चेस्ट इन ड्राइविंग ये दोनों चीज़ें भी नहीं हो, तो आपने फिर उसको मार्क कर देना है किसके अंदर, नो नमूनिया कफ एंड कोल्ड के अंदर। उसके अलावा इन्होंने लिखा हुआ है इफ़ द वीजिंग गो डायरेक्टली टू द ट्रीट द वीजिंग, यानी कि अगर उसकी वीजिंग खुद ब खुद ख़त्म हो जाए लेकिन आपने फिर भी उसको वीजिंग को ट्रीट कर लेना है। अब ट्रीटमेंट में आपने क्या करना है, इफ़ द वीजिंग इवन इफ डिसअपियर आफ्टर द रैपिड एक्टिंग ब्रोंकोडायलेटर, जैसे हमने कहा था कि 3 मिनट के लिए ब्रोंकोडायलेटर दे देनी है 20 मिनट या 15 मिनट के वक्फे से, तो इसके बावजूद भी आपने ओरल ब्रोंकोडायलेटर 5 दिन के लिए इस पेशेंट को लाजमी देना है। इफ़ द कफ मोर देन 3 वीक और इफ़ द रिकरेंट वीजिंग रेफर द असेसमेंट फॉर द टीबी एंड अस्थमा, जैसे कि हम लोग नमूनिया के पेशेंट को अगर ये बच्चे के अंदर 3 हफ्तों से उसको खांसी हो या बार बार उसके सांस के अंदर वीजिंग मौजूद हो, तो आपने टीबी और अस्थमा के असेसमेंट के लिए बच्चे को भेज देना है। सोर थ्रोट एंड रिलीव द कफ विद द रेमेडी, सेफ रेमेडी, यानी घर के अंदर जो टोटके वगैरह होते हैं, जो गर्म पानी वगैरह होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा एडवाइस करना है मदर को व्हेन टू रिटर्न इमीडिएटली, यानी कि आपने उसकी वालिदा को ये कहना है कि उसने कब वापस आना है, बच्चे की तकलीफ़ में इजाफा हो और उसके सांस लेने में तकलीफ़ हो या उसमें कोई आवाज़ें उसको सुनाई दे रही हों, बुखार ज़्यादा शुरू हो जाए, तो आपने उस बच्चे को वापस हॉस्पिटल लेकर आना है। फॉलो अप इन द 3 डेज़ इफ़ नॉट इम्प्रूविंग, अगर बच्चे की सेहत में इम्प्रूवमेंट ना हो तो तीसरे दिन आप वापस फॉलोअप के लिए आ सकते हैं, लेकिन अगर बच्चा ठीक है तो आपने फॉलोअप के लिए नहीं आना। तो ये तो था जनाब हमारा जो नेक्स्ट लेवल के जो सिम्टम था, जो मेन सिम्टम था INCI कोर्स के अंदर, कफ एंड डिफ़िकल्टी इन द ब्रीथिंग, इसकी असेसमेंट, फिर उसके बाद जो है ना वो क्लासिफिकेशन की किस डिजीज़ के अंदर क्लासीफाई करना है, और ट्रीटमेंट के हवाले से मैं ये बता दूं कि जो इसके एंटीबायोटिक की ट्रीटमेंट्स हैं और जितनी भी जो है ना वो डायलेटर या सॉफ्ट रेमेडी या वालिदा को किस तरीके से हमने उसको काउंसिल करना है कि कब आना है, इसके लिए हम लोग एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें हम लोग ट्रीटमेंट या अकॉर्डिंग टू द डोज, वेट
इसके हिसाब से हम आपको बताएंगे। और ये तो था, वीडियो लंबी हो जाएगी। ये तो थी आज की पहली जो सिम्टम थे उसके बारे में कि किस तरीके से इसके असेसमेंट करनी है, क्लासिफिकेशन और ट्रीटमेंट करनी है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। बहुत बहुत शुक्रिया, दुआओं में याद कीजिएगा।